राम राम सभी भाइयों को। तो भाई अभी रनिंग ख़त्म करके अभी थोड़ा ग्राउंड की तरफ जा रहा हूँ ताकि मैं वार्म अप वगैरह वर्कआउट वगैरह कर सकूँ। तो भाई मैं सुबह को टाइम नहीं मिलता है तो मैं सुबह सुबह ही करता हूँ क्योंकि दिन को मैं ड्यूटी जाता हूँ। तो भाई देख सकते हो वार्म अप स्ट्रेचिंग सब कंप्लीट कर रहा हूँ। काफ़ी भाई थकाने वाला काम होता है क्योंकि सुबह सुबह करना होता है यार, उठना भी मुश्किल होता है। तो भाई काम के लिए निकल गया भाई, जल्दी जल्दी लेट हो गया था तो भाई कंप्लेंट था तो जल्दी जल्दी उनके घर गया भैया के साथ। तो भाई वहाँ कंप्लेंट देखने के बाद उनका वहाँ पहाड़ था तो अच्छा व्यू था तो देखा। तो भाई आज के लिए इतना ही, सब्सक्राइब कर देना।